नमस्कार। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि आप अपने नंबर पे जियो सावन ऐप के द्वारा जियो ट्यून कैसे लगा सकते हैं। सबसे पहले बीच वाला बटन दबा के नेविगेशन की के द्वारा जियो सावन ऐप खोलें। अब आप अपने पसंदीदा गाने को किसी भी कैटेगरी या फिर 9 दबा के गाने का नाम लिख के चुन सकते हैं। गाने का चयन करके ऑप्शन विकल्प को चुन लें। फिर नेविगेशन के द्वारा नीचे जाए और सेट एज जियो ट्यून को चुन ले। जो गाना आपके जियो नंबर पे लगेगा उसको सुनने के लिए प्रीव्यू को चुन ले और फिर सेट एज जियो ट्यून को चुन के गाने को अपने जियो नंबर पे लगा ले। अब थोड़े ही समय में आपका हर कॉलर इस गाने को सुन पाएगा। यदि आप अपने जियो ट्यून को बदलना चाहते हैं तो इसी माध्यम के द्वारा बदल सकते हैं। और ध्यान रहे, आप उन्हीं गानों पे जियो ट्यून लगा सकते हैं जिन पे आपको सेट एज जियो ट्यून का विकल्प दिखाई देगा। धन्यवाद।